कन्हैया के मैं जिंदा नहीं रहूंगी तब तक पंडित जी ने आके कही लड़कियां कहाँ लगे दीदी? पंडित जी आ गए, पंडित जी आ गए। सोई मरना कैंसर, रोना कैंसर, आए के बोली पंडित जी आए ना। अरे कहाँ तेरे मरने वाले को बिठवाए ना वो गली बिटिया। मैं जल्दी पहले भूख लगी, मैं भोजन करा था चिना दे हम पूछ रहे हैं आए नहीं तो मैं भोजन तो कराया था कम से कम। भोजन कराया उड़े आए ना कहाँ हुआ कह रहा खेले आए और तो मैं दक्षिणा तो दे दे। तो भूख लगी है तो भोजन तो